इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं कि आप खुद का ऑडियोमेट्री का रिपोर्ट कैसे पढ़ सकते हो। नमस्कार, मैं सदानंद गोरे, इंटरनेशनल ऑडियोलॉजिस्ट। जब भी अगर सुनने का दिक्कत आता है तो सबसे पहले और सबसे बेसिक ज़रूरी चीज़ होती है वो है सुनने का टेस्ट करना, जिसे ऑडियोमेट्री या PTA यानी कि प्योर टोन ऑडियोमेट्री ऐसे भी कहते हैं। इस वीडियो में हम बात करने वाले कि अगर आपके पास रिपोर्ट है या आप रिपोर्ट करवाने वाले हो तो इस रिपोर्ट को आप खुद से कैसे पढ़ सकते हो। जैसे हम आँख का टेस्ट करते हैं और आँख का नंबर निकालते हैं, वैसे ही सुनने का भी टेस्ट होता है और उसका भी एक ग्राफ निकल सकता है। प्योर टोन ऑडियोमेट्री एक स्टैंडर्ड प्रोसेस है जिसमें हम आपके सुनने की हर एक फ्रीक्वेंसी के ऊपर क्या थ्रेशोल्ड्स है उसका मेजरमेंट ले सकते हैं। ये टेस्ट यूनिवर्सली काफ़ी गोल्ड स्टैंडर्ड मानी जाती है। इसका मतलब उसका रिजल्ट्स काफ़ी रिलायबल होता है। इस टेस्ट से आपको आपके सुनने की डिग्री ऑफ हियरिंग लॉस मीन्स आपका हियरिंग लॉस कितना सीवियर है वो पता चलता है। उसी के साथ आपका हियरिंग लॉस का टाइप कौन सा है, कंडक्टिव टाइप है, मिक्स टाइप है या फिर सेंसर न्यूरल टाइप है, इसकी भी आपको इन्फॉर्मेशन मिलती है। उसी के साथ आपका हियरिंग लॉस का कॉन्फ़िगरेशन कैसा है ये भी हमें पता चलता है। क्या वो फ्लैट हियरिंग लॉस है, स्लोपिंग हियरिंग लॉस है या फिर राइजिंग टाइप ऑफ लॉस है। इसी के रिपोर्ट के अनुसार आपका आगे का ट्रीटमेंट डिसाइड होता है। अगर आप ऑपरेशन करवाना चाहते हो तो आपका ऑपरेशन के पहले सुनने का टेस्ट करना बहुत ज़रूरी है। जैसे ही आपका ऑपरेशन होगा तो ऑपरेशन के कुछ दिनों के बाद भी आपका टेस्ट करवाते हैं ताकि हमें क्लियरली समझें कि सुनने में कितना इम्प्रूवमेंट हुआ है। ऑडियोमेट्री करने के लिए 3 चीज़ों की ज़रूरत होती है। एक है साउंड ट्रीटेड रूम। इस रूम में बाहर की आवाज़ें बहुत ही कम आती है, उसकी वजह से आपके टेस्ट में कोई भी इंटरफेरेंस नहीं होता है। दूसरी चीज़ जो ज़रूरी है वो है ऑडियोमीटर। ऑडियोमीटर ये ऐसा मशीन है, ऐसा इंस्ट्रूमेंट है जिससे आवाज़ जनरेट होती है और जो भी आप रिस्पॉन्सेस दे रहे हो वो भी उसमें रिकॉर्ड होता है। और तीसरी और इम्पॉर्टेंट चीज़ है द प्रोफेशनल ऑडियोलॉजिस्ट। सो ऑडियोलॉजिस्ट जो है वो ट्रेन होते हैं और उनका अनुभव होता है कि सुनने की जांच कैसे की जाती है। तो देखते हैं कि आपका सुनने का टेस्ट कैसे होता है। आपको सबसे पहले ऑडियोमेट्री रूम में बिठाया जाता है, आपके कान के ऊपर हेडफोन लगाया जाता है। आपको हेडफोन से बीप बीप जैसी प्योर टोन्स सुनाई देती है और ऑडियोलॉजिस्ट ये देखता है कि हर एक फ्रीक्वेंसी मतलब 250, 500, 1000, 2000, 4000 और 8000 इसमें कितना सॉफ्ट आवाज आप सुनते हो। ये टेस्ट दोनों कानों के लिए अलग अलग किया जाता है। उसी के साथ एक बोन कंडक्शन टेस्टिंग भी इसके साथ किया जाता है। कोई इंस्टेंस में आपको मास्किंग की भी जरूरत पड़ सकती है। इस टेस्ट में आपको सिंपली जब भी आवाज आपको सुनाई देता है उसमें या तो बटन दबाना होता है या फिर आपको हाथ ऊपर करके इशारा करना होता है। ये टेस्ट तकरीबन 10 या 15 मिनट का हो सकता है। जब भी आप ऑडियोग्राम का रिपोर्ट देखते हो तो मेनली आप उसमें राइट ईयर और लेफ्ट ईयर इन दोनों का अलग अलग रिपोर्ट देखोगे। उसमें से जो सर्कल्स है या फिर ट्रायंगल है वो आपके राइट ईयर के थ्रेशोल्ड्स है और जो क्रॉस है या फिर रेक्टेंगल है वो आपके लेफ्ट ईयर के थ्रेशोल्ड्स है। इसमें बोन कंडक्शन के भी थ्रेशोल्ड्स आपको डॉटेड लाइन में दिखाई देंगे। अभी सबसे पहले हमें समझना होगा कि आपका डिग्री ऑफ लॉस क्या है। ये कैलकुलेट करना काफी आसान है। आपको सिंपली 500 हर्ट्ज, 1000 हर्ट्ज और 2000 हर्ट्ज इन फ्रीक्वेंसी पे जो भी आपके थ्रेशोल्ड्स है उसका एवरेज निकालना है। फॉर एग्जांपल अगर आपका 500 हर्ट्ज 40 डेसिबल दिखा रहा है, 1 किलो हर्ट्ज आपका 50 डेसिबल है और 2000 हर्ट्ज आपका 60 डेसिबल है, तो इसका एवरेज 50 डेसिबल आएगा। ये जो नंबर आता है वो कौन से कैटेगरी में आ रहा है ये सिर्फ हमें देखना है। हियरिंग लॉस के अलग अलग कैटेगरीज है। 0 to 25 नॉर्मल, 26 to 40 डेसिबल्स ऑफ माइल्ड हियरिंग लॉस, 41
टू 55 तक उसे हम मॉडरेट हियरिंग लॉस कहते हैं। 56 टू 70 अगर है तो उसे हम मॉडरेटली सीवियर कहते हैं। और अगर 71 से 90 जा रहा है तो उसे हम सीवियर, और 91 और उसके आगे हम उसे प्रोफाउंड हियरिंग लॉस ऐसे कहते हैं। तो इस क्लासिफिकेशन के हिसाब से 50 ये मॉडरेट डिग्री ऑफ हियरिंग लॉस में आता है। तो ये सिंपल कैलकुलेशन आपको आपका डिग्री ऑफ हियरिंग लॉस बताएगा। उसी के साथ अगर आपको आपकी हियरिंग लॉस का टाइप जानना है, कंडक्टिव है, मिक्स्ड है या सेंसरी न्यूरल है, इस टॉपिक पे मैं बाद में एक पूरा डिटेल वीडियो बनाऊंगा। तो अगर आपका जो भी नीचे वाला लाइन है और ऊपर वाला जो लाइन है उसका डिफरेंस अगर 10 है या 10 से कम है तो हम उसे सेंसरी न्यूरल कहते हैं। लेकिन अगर 10 से बढ़ जाता है तो उसे कंडक्टिव या मिक्स्ड कहेंगे। अगर ऊपर का जो लाइन है बोन कंडक्शन थ्रेशोल्ड 20 के ऊपर आता है, इसका मतलब 20, 15, 10, 5 उस रेंज में आता है, और अगर दोनों लाइन का गैप 10 से ज़्यादा है तो उसे हम कंडक्टिव कहेंगे। लेकिन अगर ऊपर वाली जो बोन कंडक्शन की लाइन है वो 20 से भी नीचे आ रही है तो उसे हम मिक्स्ड हियरिंग लॉस कहेंगे। ये थोड़ा टेक्निकल हो सकता है, लेकिन अगर आप ध्यान दोगे तो ये समझना काफ़ी आसान है। उसी के साथ तीसरा और एक इम्पॉर्टेंट चीज़ जो हम ऑडियोग्राम में देख सकते हैं वो है कॉन्फ़िगरेशन ऑफ हियरिंग लॉस। हियरिंग लॉस का कौन से प्रकार का स्वरूप है, क्या वो फ्लैट है? अगर पूरा हियरिंग लॉस फ्लैट है तो आपको पहला और आखिरी थ्रेशोल्ड तकरीबन 10 या 20 डेसिबल्स के रेंज में दिखाई देंगे। अगर वो स्लोपिंग है तो यह डिफरेंस 30-40 डेसिबल से ज़्यादा हो जाता है। अगर वो राइजिंग है तो आपको पहले वाली फ्रीक्वेंसीज जो 250, 500 हर्ट्ज ये जो है वो आपको ज़्यादा नीचे दिखेगी, और आगे वाली 2000, 4000 हर्ट्ज वो आपको ऊपर दिखेगी। तो इस तरह से हम आपका ऑडियोग्राम पढ़ सकते हैं। आपको मोस्टली जब भी आप ऑडियोग्राम करोगे नीचे ऑडियोलॉजिस्ट डायग्नोसिस में ज़रूर लिखते हैं मॉडरेट कंडक्टिव स्लोपिंग सेंसरी न्यूरल हियरिंग लॉस, या फिर माइल्ड कंडक्टिव हियरिंग लॉस, और मॉडरेटली सीवियर सेंसरी न्यूरल हियरिंग लॉस। आई होप कि आपको ये शब्दों के टर्म्स काफ़ी अच्छे से समझ में आ रहे होंगे। अगले सीरीज में हम बात करेंगे कि अलग अलग डिग्रीज ऑफ हियरिंग लॉस से आपके सुनने के ऊपर कैसा असर पड़ता है और उसके लिए क्या क्या ट्रीटमेंट लेनी चाहिए। अगर आपको या आपके घर में किसी को भी सुनने की दिक्कत है तो दिए हुए नंबर पे फ़ोन कीजिए, आपको फ्री कंसल्टेशन दिया जाएगा। हियरिंग एड के बारे में आपकी कोई भी क्वेरी हो तो हम आपको फ़ोन पे सॉल्व करेंगे, आपको करेक्ट ऑडियोलॉजिस्ट से कनेक्ट करके देंगे। अगर ये वीडियो आपको अच्छा लगा तो उसे ज़रूर लाइक कीजिए और नीचे कमेंट ज़रूर कीजिए। पूरा वीडियो देखने के लिए धन्यवाद।